दोस्तों, रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड यानी आरआरबी ने एनटीपीसी 10+2 इंटर लेवल टाइपिंग टेस्ट 6/2024 की डेट ऑफिशियली अनाउंस कर दी है। इस टाइपिंग टेस्ट की तारीख है 13 फरवरी 2026। एडमिट कार्ड उम्मीदवारों के लिए 29 जनवरी 2026 से डाउनलोड के लिए उपलब्ध है। यह टाइपिंग टेस्ट उन उम्मीदवारों के लिए है जो जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क जैसी पोस्ट के लिए क्वालिफाई हुए हैं। आरआरबी की ऑफिशियल रीजनल पोर्टल से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ध्यान रहे, टाइपिंग टेस्ट में शामिल होना आपके सिलेक्शन प्रोसेस का महत्वपूर्ण हिस्सा है, तो इसे मिस मत कीजिए। अगर आप भी आरआरबी एनटीपीसी के कैंडिडेट हैं तो अभी अपना एडमिट कार्ड चेक करें और टेस्ट की तैयारी फाइनल करें। साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसी ही सरकारी भर्ती और एग्ज़ाम अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।